है गाइस, वेलकम वेलकम बैक माई चैनल राधा मनोज ऑफिशियल व्लॉग में आप सबका ढेर सारा स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर लीजिएगा और व्लॉग को पूरा देखिएगा और फुल सपोर्ट करिएगा। और आज मैं रिक्वेस्ट वीडियो बना रही हूँ फ्रंट हेयर नेट पिकिंग एंड लिक पिकिंग बाय हस्बैंड, इसलिए फुल वॉच करिए, बहुत इंटरेस्टिंग है। अभी तक आपने ऐसा वीडियो देखा ही नहीं होगा। फ्रंट को बोला है नेट मिनट में बना रहा था हमने। आप लोग का कमेंट, आप लोग का रिक्वेस्ट मैंने पूरा किया। अब आप लोग का काम है कि फुल वॉच करना, नहीं तो मैं अब कभी रिक्वेस्ट पूरा नहीं करूँगी आप लोग का। मेरे बहुत मैंने हस्बैंड ने मैंने बहुत रिक्वेस्ट किया तो मेरे हस्बैंड ने मेरे साथ वीडियो बनाया है। और आप लोग जब वॉच नहीं करोगे तो ये बोले मैं कभी भी तुम्हारे साथ वीडियो नहीं बनाऊँगा। आप लोग देखते ही नहीं हो वीडियो। और हम लोग को सपोर्ट करिए, हम लोग का चैनल मोनेटाइज करिए, हम लोग को भी अच्छा लगेगा। हाँ जरूर मोनेटाइज और लाइक करिए, ऐसे करिए। ये फोटो मार दी। हाँ अच्छा से इधर से देख लीजिए, इधर से खाली देख लीजिए। देखो आप तो एकदम कसर नहीं छोड़ते। आया हुआ भी नहीं हाँ काटेगा मुझे। साउंड कैसा है मोनू एक और वीडियो में आया था जो मतलब फेशियल नहीं कर रहे थे। बहुत ढील हो गया ना मेरा, बाप रे। वो छोटा छोटा लड़की लोग को बुलाते तो आता ही नहीं है ढील निकाल देने के लिए। हो जाएगा। हम निकाल निकाल दीजिए, सब हम कर देगा आपको पीछे। आप मराइए। ना ना ढील नहीं हुआ, लीक हो गया, लीक बहुत ज़्यादा। ओ हो जाएगा। अच्छा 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 अच्छा, आपको नहीं निकाल। ना अच्छा मैं हस्बैंड का निकाल दूँ।
तो पावरफुल नहीं है मुझे। आप लोग वीडियो को वॉच करिएगा पूरा। उन्होंने मेरा इतना किया तो मेरा भी फर्ज बनता है ना उनके लिए थोड़ा सा करना। ऐसे ही आप तो कीजिएगा और हम लोग को फुल सपोर्ट करिएगा आप लोग। अब बाय बाय, फिर नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं, बाय।